हेलो फ्रेंड्स, ये एक इवनिंग वॉक है जिसमें मैं वॉक कर रही हूँ और साथ में मैं कैमरा बना रही हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पे। आप कह सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे पेड़ पौधे हैं अलग अलग तरीके के और बहुत ह्यूज ट्रीज़ हैं। कुछ के तो शायद मुझे नाम भी नहीं पता होंगे। ज़्यादातर यहाँ पे मैंगो ट्रीज़ हैं, पीपल ट्री है, नीम ट्री है, बनियन ट्री है, अशोक के प्लांट्स हैं छोटे छोटे और बड़े बड़े ट्रीज़ भी हैं। बहुत अलग अलग वैरायटी के पेड़ पौधे और अलग अलग डिफरेंट काइंड ऑफ लीव्स हैं बड़े बड़े। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे वॉक करना। मैं इवनिंग वॉक करते करते मैं तो मेस्मराइजिंग पूरा इतना अच्छा यहाँ पे होती से भी मिनी विलेज है, एक छोटा जंगल है ऐसे कह सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे पेड़ पौधे फूल बहुत सारे प्लांट्स होते हैं तो वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। प्लांट है जो गोवा में बहुत ज़्यादा मिलता है, वो प्लांट्स में मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। मैं हर एक प्लांट को कैप्चर करना चाहती हूँ, अपनी मेमोरीज बनाना चाहती हूँ प्लांट्स की। और फ्लावर्स भी बहुत अच्छे हैं, बोगनविला वाइट एंड ग्रीन, वेरी ह्यूज ट्रीज़। और ये जो आसमान है और ये पेड़, ये सनसेट हो या सनराइज़ हो, बहुत अच्छा लगता है मुझे कैप्चर करना। मॉर्निंग और इवनिंग वॉक इस नेचर के साथ बहुत अच्छी बन जाती है, बहुत मनमोहक बन जाती है। और यहाँ पे डिफरेंट काइंड ऑफ बर्ड्स की आवाज़, पिकॉक और कोयल की मुझे ज़्यादा आवाज़ सुनाई देती है। और monkeys also here. So when you connect with nature, then you understand कि how wonderful nature is. तो इतनी गर्मी में, जून के मंथ में मैं भूल जाती हूँ कि इतनी गर्मी हो रही है और मैं वॉक कर रही हूँ। आई फील स्वेट, बट इतनी स्वेटिंग के बाद भी हम वॉक कर रहे हैं और नेचर को देख रहे हैं तो हम सब कुछ भुलाई देता है नेचर हमें कि इतनी गर्मी में हम वॉक कर रहे हैं। तो मैं प्यारी चीज़ है ग्रीनरी प्लांट्स, ये जो हवा चलती है उन पेड़ों की छाँव में बैठने का अलग ही सुकून है। लगता है कि गर्मी फॉरेस्ट और दिस इज़ मिनी स्विट्ज़रलैंड, दिस इज़ मिनी। इनके वजह पेड़ पौधे और ग्रीनरी देख के आपको लगेगा कि पता नहीं कहाँ हो, बट मुझे बहुत अच्छा लगता है। किसी को लगे आई विल लाइक ऑल दिस प्लांट्स, फ्लावर एंड दैट नेचर इज ऑसम and that the great awesome with great मौसम। भी जाऊँगा बहुत। एक मैंने लिया, एक घुमा की, घुमाने लिया, 3 बड़े लाए, 2 छोटे लाए।
ओ यार दूध के साथ पीऊंगी दिन में, शाम को ना रखना उबालती हूँ। मैं तो डेयरी मौसम नहीं पी, चाय भी अच्छी बनती है, दही भी तो गाढ़ा बनता है। और एक कप पीऊंगी, शाम को मन करेगा तो। फैट की वजह से भी नहीं पीती हूँ ऐसे, उसके साथ पीऊंगी रात को, अजीब से हो जाएगा। दिन में कुछ नहीं होता, तो दूध को रात को पीना चाहिए। हाँ, दूध रात को भी हो जाए, शाम को हमने पता नहीं पर I want to show you very pretty flowers over here.